हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, कनिष्क सहायक का रिजल्ट आ गया, जिसकी बहुत समय से चर्चा हो रही थी। इतना टफ एग्जाम इन्होंने बनाया था, मतलब सबसे टफ एग्जाम था अभी तक का जितने भी एग्जाम हुए थे ग्रुप सी के इतिहास में उत्तराखंड में। लेकिन जैसा सोचा था वैसी ही कट ऑफ इसकी गई है। कट ऑफ भी बहुत लो गई है जैसा लग रहा था। बच्चे भी बहुत ज्यादा हैं जिन्होंने एग्जाम दिया है और कट ऑफ भी लो गई है। जानी भी चाहिए थी क्योंकि एग्जाम इतना ज्यादा टफ था। अब यहाँ पे देखो कंफ्यूजन क्या हो गया। कंफ्यूजन सबसे बड़ा ये खड़ा हो गया है कि अब किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं, क्योंकि करीबन करीबन 5 टाइम इन्होंने बच्चे यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए हैं। अब आपको ये हो रहा है यार कि मैं टाइपिंग देने जाऊं या नहीं जाऊं, कोई फायदा होगा या नहीं, क्योंकि इतने ज्यादा बच्चे सेलेक्ट कर लिए हैं और करीबन करीबन देखा जाता है कि सभी को टाइपिंग आती है, टाइपिंग हर कोई निकाल लेता है। तो यहाँ पे टाइपिंग की भी मैं थोड़ी बात करूंगा आगे जाके। और सबसे पहले बात करता हूँ कि इसमें फाइनल कट ऑफ क्या रहनी चाहिए। तो सीधे सीधे आपको बताता हूँ। देखो, बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे होगे कि यार क्या होगा क्या नहीं होगा। तो आप ये देख लो कि करीबन हर वर्ग में जितनी भी कट ऑफ गई है, जैसे जनरल मेल की जो मैं देख रहा हूँ 54 पॉइंट कुछ गई हुई है। तो आप हर वर्ग में 5 से 6 नंबर आप ये समझ लो, हर एक नंबर में ना हजारों लोग होंगे। तो आप समझ लो 54 नंबर अगर मेल की गई है तो उसमें अगर आप 5 नंबर जोड़ लेते हो यानी कि 59 हो जाता है। तो 59 प्लस में आप ये समझ लो कि अपने मतलब ये सोच लो कि आप बिल्कुल दहलीज पे खड़े हो गए हो, आपके चांसेस बन गए हैं। हो सकता है बिल्कुल आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं। और अगर आप 60 पार आ रहे हो, मतलब समझ लो आप 5 से 6 नंबर मैंने बोले 60 प्लस अगर आप आ रहे हो तो आपके बिल्कुल 100% है, आपकी जॉब पक्की है। जूनियर असिस्टेंट आप बिल्कुल बन जाओगे। 59 प्लस में चांसेस बन रहे हैं। 60 प्लस 61 62 जितने भी उससे आगे हो रहे हैं, मतलब ये समझ लो 60 पार हो रहे हो तो बहुत अच्छे चांसेस है, 100% है। ऐसी हर वर्ग में आप देख लो, जैसे किसी का 52 है तो 52 में आप 5 से 6 नंबर जोड़ लो। कम से कम अगर आपके 6 नंबर एक्स्ट्रा उससे हैं तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। मुझे लगता है कि जूनियर असिस्टेंट में आपका बनने का सपना जो है वो पूरा हो जाएगा। अभी यहाँ पर क्या होगा कि 0.25 में भी बहुत ज्यादा खेल होगा। 0.25 0.50, क्योंकि यहाँ पे होगा ना हजारों हजारों बच्चे 0.25 में अटके होंगे, क्योंकि भीड़ बहुत ज्यादा है पेपर देने वालों की। तो कंपटीशन बहुत तगड़ा होगा। लेकिन करीबन अगर आपके 5-6 नंबर इससे एक्स्ट्रा हैं, करीबन 5-6 नंबर एक्स्ट्रा आ रहे हैं अपने अपने वर्ग में, जितने भी वर्ग में आपके जो जो कट ऑफ गई हुई है 6 नंबर एक्स्ट्रा हैं, तो आपके बहुत अच्छे चांसेस हैं, आपका सिलेक्शन बिल्कुल पक्का है। लेकिन एक चीज आप देखो, जिसका भी नाम आया है इसमें आपके टाइपिंग टेस्ट में देना जरूर, क्योंकि आगे को चाहे हो या ना हो लेकिन आपको बहुत बड़ा एक्सपीरियंस मिलेगा। और वहां जाने के बाद जब आयोग में आप जाते हो और वहां पे टाइपिंग देते हो तो उससे आपका ना आगे के लिए बहुत ज़्यादा मेंटल स्ट्रेंथ बढ़ती है। और आप मतलब आपको लगता है, पता चलता है क्या जहाँ से एग्जाम बन के आता है वो जगह कैसी है। एक प्रेशर आपको देखने को मिलता है वहां पर जब टाइपिंग टेस्ट होता है। तो वो सब कुछ आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब इतना फायदेमंद होगा। तो आप जरूर टाइपिंग जरूर देना। अपना कीबोर्ड भी वहां पे ले जा सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है टाइपिंग टेस्ट देना। 4000 की देखो स्पीड चाहिए होती है, केवल 4000 की स्पीड चाहिए होती है। आपको ये नहीं सोचना है कि यार, जैसे मान लो मैं उनकी बात कर रहा हूं जिसको बिल्कुल टाइपिंग नहीं आती है। मेरा जब टाइपिंग टेस्ट हुआ था, मैं आपको बताऊं, मुझे बिल्कुल भी टाइपिंग नहीं आती थी। मतलब जब मेरा रिजल्ट आया था उसके 2 महीने बाद टाइपिंग हो गई थी। यहां पे भी करीबन यही होगा। जिनको लग रहा होगा टाइपिंग कब होगी, तो ये मई के महीने में रिजल्ट आया है, जून में या जुलाई में आपका टाइपिंग टेस्ट आयोग करा देगा। यूकेपीएससी बहुत सुपर फास्ट है, जल्दी से आपकी टाइपिंग हो जाएगी, तो तैयार रखो टाइपिंग। तो यहां पर जब टाइपिंग होती है आपको केवल 4000 की स्पीड चाहिए। जब मेरा टाइपिंग टेस्ट हुआ था मुझे बिल्कुल भी टाइपिंग नहीं आती थी। मैंने करीबन करीबन 40 से 45 दिनों में टाइपिंग सीखी थी। 30 से 35 दिन में मैंने टाइपिंग जो थी वहां पर जाके सीख ली। 35 दिन सीखी थी जो मैं जहां सेंटर में गया था। उसके बाद बाकी मैंने 5-10 दिन घर पे ही कर ली। और जो कोड वाले होते हैं जिनमें आपके कोड लगाने होते हैं, ऑल्ट प्रेस करके वो वाले सारे ना रट लेना, शुरुआत में रट लेना, बस वो आगे के लिए आपके काम आएंगे, क्योंकि उनको रटा ही जाता है। तो कोड वाले जितने हैं आप उन सबको रट लो। मेन मैं आपको बताऊं कि करीबन करीबन 10 से 20 जो होते हैं, 15 से 20 होते हैं, वही काम के ज़्यादा होते हैं। और उनमें भी मोस्टली जो होते हैं करीबन 10 होते हैं जो काम आते हैं। बाकी आप औरों की इतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। रट आप सबको लो जितने भी हैं, तो बाकी टाइपिंग में कोई दिक्कत नहीं होती है। वहां पे देखो 4000 की स्पीड चाहिए होती है। कई लोग सोचते हैं यार कि मैं इतना फास्ट लिख लूँ, इतना फास्ट करूँ। कई लोग 15-20 हज़ार 25 हज़ार कितनी कितनी स्पीड वाले होते हैं, 10-10 हज़ार। तो आप उतनी स्पीड आपको नहीं चाहिए। यहाँ पे देखो कोई भी ऐसा कंपटीशन नहीं है कि जिसकी जितनी ज़्यादा स्पीड आएगी तो उसी का सिलेक्शन होगा। आपको केवल 4000 की स्पीड लानी है। 4000 की स्पीड लाना बहुत आसान होता है। आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको केवल क्या करना है, आप पहले टाइपिंग सीख लो। जिसने, मैं एक बात बता रहा हूँ, जिसने अभी भी टाइपिंग नहीं सीखी है, जिसको आज तक टाइपिंग नहीं आती है, वो भी अगर आज से टाइपिंग सीख लेना
30-35 दिन में आराम से टाइपिंग सीख जाएगा। कोई बड़ी चीज़ नहीं होती है। घर पे आपके थोड़ा सा कंप्यूटर कुछ होना चाहिए, घर पे आप प्रैक्टिस कर लो। वहाँ आप 1 घंटे 2 घंटे कर रहे हो अगर सेंटर में जाके, बाकी आप घर पे कर लो। और जो वहाँ नहीं जा सकता है वो आजकल भाई साहब सब कुछ है यार, यूट्यूब में देखो, यहाँ देखो, सब कुछ टाइपिंग सीखना कोई बड़ी बात नहीं है। 30-35 दिन में आप बढ़िया टाइपिंग सीख जाओगे। और वहाँ पे जब आप टाइपिंग टेस्ट देते हो ना, तो वहाँ पे आपको सबसे पहले टाइपिंग से पहले आपको बहुत ज़्यादा पहले वो टेस्ट कराते हैं, 5-5 मिनट के देते हैं। जब तक आप बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं हो जाते हो तब तक वो आपको करने देते हैं। तो आप जब कंफर्टेबल हो गए उसके बाद स्टार्ट हो जाता है आपका टाइपिंग टेस्ट। और टाइपिंग टेस्ट होता है 10 मिनट का, और 10 मिनट में आपको केवल 4000 की स्पीड चाहिए होती है। तो आपको वहाँ पे क्या करना है, वहाँ पे आपको केवल शुरू के जो 1 2 3 ज़्यादा से ज़्यादा करीबन 3 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 1 मिनट, जितना भी आपको लगता है, जितना हल्के लिख सकते हो उतना हल्के लिखो। शुरू के 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, ये मैं किसके लिए कह रहा हूँ, आपको जैसा वहाँ पर फील हो रहा है। अगर आपको लग रहा है कि अब मैं बिल्कुल कंफर्टेबल हो गया हूँ, तो उसके बाद हो सकता है आप शुरू के 15 सेकंड बाद ही स्पीड बढ़ा दो। लेकिन आप शुरू के 2-3 मिनट तक जितना आराम से लिख सकते हो उतना आराम से लिखो। बाकी के मिनटों में आप आराम से धीमे धीमे अपनी स्पीड बढ़ाओ। आपको बैक स्पेस का ऑप्शन आयोग देता है, बैक स्पेस देता है, तो आप बिल्कुल भी कोई गलती मत करना। आपको गलती करनी क्यों है, जब आप पीछे से जाके वहीं पे गलती आपने करी, वहां पे रेड बन के आया था, आप उसको डिलीट करो और फिर से सही वाला लिख लो। और उसके बाद आप पूरा का पूरा दे दो टाइपिंग टेस्ट। तो आपका क्या होगा, गलतियां कुछ नहीं होंगी, तो आपके वैसे ही जो मार्क्स हैं वो बन जाएंगे। और आपका 4000 की स्पीड तो बिल्कुल, अगर आप वो होता है ना, जैसे आपकी कोई भी दौड़ होती है, तो यहाँ पे ये क्या है ना, 4000 की स्पीड ऐसी है, अगर आप पैदल भी चलते रहोगे ना तब भी आपकी आराम से निकल के आती है। तो कोई बड़ी बात नहीं होती है। जिसने अभी तक भी नहीं सीखी है वो भी आज से सीख ले तो टाइपिंग टेस्ट तक आराम से कर सकता है। और आपको जितना हल्के लिखना उतना हल्के लिखो, स्टार्टिंग में आराम से टाइपिंग टेस्ट निकल जाएगा, बाद में स्पीड बढ़ाओ धीमे धीमे। तो कट ऑफ से रिलेटेड अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट करना, बाकी हम बातें तो करते ही रहते हैं इस विषय में। तो बाकी मैंने आपको बताया कि करीबन करीबन आपकी जितनी कट ऑफ बन रही है उससे 5 से 6 नंबर अगर आपके एक्स्ट्रा वहां पर आ रहे हैं, जो कट ऑफ आपको दी है आयोग ने उससे, तो वहां पे आपका सिलेक्शन 100% है। क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन बहुत बड़ा है, बच्चे बहुत ज़्यादा होंगे, 0.25 की फाइट होगी। लेकिन अगर आपके करीबन करीबन 5-6 नंबर एक्स्ट्रा हैं, उससे 6 नंबर एक्स्ट्रा आ रहे हैं, तो आप समझ लो आपका फाइनल सिलेक्शन है। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक जय उत्तराखंड, जय भारत।